दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये आटो के लोहे हैं। आप सोचेंगे ये क्या बनने वाला है, तो ये देखिए ये है सलोनी। ये फ्राई हो रही है, इसे आप चाय के साथ खा सकते हैं। और ये देखिए लोहे तैयार हो रहा है। ऐसे आप करके इसको बना सकते हैं। बनाने का सिंपल तरीका है। इसमें मसाले क्या डालें? मैदा और मैदे के अंदर घर के सूखे मसाले डालें। मैदा और घर के सूखे मसाले और रोटी की तरह बेल दिया और कटिंग करके फ्राई करके। भीलवाड़ा में बहुत मिलती है ये सलोनी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो। और क्रंची सलोनी खाने के लिए तैयार हो जाए और साथ में चाय के साथ। चाय अभी गर्म हो रही है, चाय सलोनी। और ये देखिए कटिंग हो रहे हैं। आसान है एकदम कटिंग करना है और घर में नाश्ते है ना, स्नैक्स की तरह खा सकते हैं। हाँ, स्नैक्स ही है।